आज दिनांक को सतना जिले के अंतर्गत ग्राम जसों में जोरदार बारिश हुई। पेड़ धाराशायी हुई। पहली बारिश ही लोगों के घरों में घुसा। पानी के साथ साथ ओले भी गिरे। 4 पहिया वाहन कई पेड़ों के बीच चपेट में 4 पहिया वाहन भी आए। मैहर से बाला प्रसाद साहू की रिपोर्ट। अरे भाला ठीक रहा, कोई था मैं